لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين فاتحة. ما شاء الله حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه وحاط بكل شيء علما وهو في مكانه وقهر جميع خلقه بقدرته وبرهانه حميدا لم يذل محمودا لا يزال ومجيدا لا يزول ومبدئا ومعيد وكل امر اليه يعود. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وأئمة المعصومين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفي ذنوبنا أفضل الأفضلين أشرف الآخرين والعبد المؤيد والرسول المصدد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. والصلاة والسلام خصوصا بالولاية المنصوص بالوصاية يعصوب الدين والسيدة الجليلة المخدومة المهرومة حق ميراث أبيها والسيدة شباب أهل الجنة وآله الطيبين الطاهرين لا سيما على الحق الجديد وطلعة الرشيد وإمام المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجه الشريف وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. آمين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال حسين بن علي عليه الصلاة والسلام: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. وقال حسين بن علي عليه السلام: إن الحياة عقيدة وجهاد. صلوات بابا لبا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد.
அதலாரனே மதலுமே கர்பலா யாதுகாரே ஜிக்ரே ஹுசைன் ஃபிக்ரே ஹுசைன் ஐகாம் ஹுசைன் دین اور مذلت دین اور مقام کے اعتبار سے امام مظلوم کربلا نے یہ اعلان فرمایا ہے کہ حیات عقیدہ اور جہاد ہے. عقیدے پہ مسلسل قائم و دائم رہنا, عقیدے پہ باقی رہنا یہ زندگی ہے, حیات ہے. اور یقیناً حیات وہ ہے, زندگی وہ ہے جس میں سکون اور اطمینان ہو. وہ زندگی بے معنی ہے جس میں سکون اور اطمینان نہ ہو. لوگ کہتے رہتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ انسان مر جائے اور وہ موت سے بدتر بے سکونی اور بے اطمینانی کو سمجھتے ہیں. جہاں سے انسان کی لائف میں سکون پیدا ہونے لگے وہ زندگی اچھی اور کارآمد اعتبار سے گزارتا ہے, اور جہاں انسان کی زندگی میں رسوائی اور ذلت ہونے لگے وہ انسان اس زندگی کو موت سے بدتر قرار دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے سکون اطمینان کے لیے اور زندگی کو اچھی بنانے کے لیے یہ عقیدہ پیش کیا ہے کہ تم مانو, گمراہی کو چھوڑ دو, دل کو گمراہی سے بچا لو. اللہ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, آگاہ ہو جاؤ, ہوشیار ہو جاؤ, خدا کا ذکر دلوں کو اطمینان دیتا ہے. ذکر و ذکری, ذکر و ذکر اللہ, پیغمبر نے فرمایا علی کا تذکرہ کرو, علی کا ذکر میرا ذکر, میرا ذکر خدا کا ذکر ہے. اور خدا کا ذکر انسان کو سکون دیتا ہے. آج جو مجلس کر رہے ہیں, مجلس میں آپ تشریف فرما ہیں, ذکر امام حسین کر رہے ہیں, فضائل حسین, درس حسین, نظام حسین, احکام حسین, محبت حسین کا جو تذکرہ کر رہے ہیں, غم حسین کر رہے ہیں, اتنا سکون ملتا ہے کہ دنیا کے کسی چیز میں اتنا سکون نہیں جتنا سکون ذکر حسین میں. اسی لیے تو ہم اپنے مرنے والے کے لیے ارسال ثواب جو کرتے ہیں وہ بھی حسین کے مجلس کے ذریعے کرتے ہیں, تاکہ اتنا بڑا جو غم آیا ہے اس کو سکون دینے کی, ڈھارس دینے کی ایک ہی سبیل ہے, ایک ہی راستہ ہے جو ذکر حسین کے ساتھ ملتا ہے. تو ہر عالم میں انسان ذکر الہی کرے, خدا کا ذکر دلوں کو سکون دیتا ہے. اللہ کے ذکر کے بڑے فائدے ہیں. ذکر انسان کو شیطان اور شیطانی وسوسوں سے محفوظ رکھتا ہے. اللہ کا ذکر وہ ہوتا ہے جو شیطان کے وسوسوں, تسبیح لے کر بیٹھے, نماز پڑھے, اللہ کا ذکر کریں, حسین حسین کہیں, علی علی کہیں, رحمان الرحیم کہیں, الحمدللہ کہیں, سبحان اللہ کہیں, یہ اللہ کا ذکر ہے. ذکر یعنی یاد خدا. خدا کو ہر عالم میں یاد رکھو تو شیطان بھی دور رہتا ہے, شیطان کے وسوسے سے بھی انسان محفوظ رہتا ہے. خود خدا بند عالم نے قرآن مجید میں اعلان فرمایا ہے ان الذین اتقوا اذا مسهم طائفة من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون. بے شک اہل تقویٰ جب شیطان کا کوئی گروہ آ کر ان سے ملتا ہے
तो वो खुदा का जिक्र करते हैं और हकीकत हाल से आगाह हो जाते हैं। मेरे अजीजो, यकीनन आप देखें कि शैतान ने कहा खमसतु लैसली फीहिन्ना हीलतुन वसाहिरुन नास फी कब्ज़ी। अकीदा क्या है? खुदा मिल जाए तो शैतान छूट जाता है, शैतान को ले लो तो खुदा छूट जाता है। और इमाम हुसैन ने फरमाया अल्लाह जिसे तूने, जिसने तुझे पा लिया उसने खोया क्या, और जिसने तुझे खो दिया उसने पाया क्या। यानी जहां शैतान आ गया वह रहमानियत से तुम दूर हो गए, और जहां रहमान और रहीम का तस्करा हुआ वहां शैतान तुमसे दूर हो गया। शैतान तुम्हें वसवसा डालता है, बेसुकूनी देता है, इख्तलाफात कराता है, जिक्र इलाही याद परवरदिगार इत्मीनान देता है, सुकून देता है। पांच तरह के लोग ऐसे हैं कि मैं उन्हें धोखा नहीं दे सकता, शैतान हार रहा है। पांच लोगों को मैं अपने गुरोह में, अपने कबीले में, अपने पार्टी में नहीं ला सकता, धोखा नहीं दे सकता, बाकी सब मेरे कब्जे में है। तो बाकी लोगों पर मैं मेहनत नहीं करता, ये पांच लोगों पर मेहनत करता हूं, लेकिन ये आ नहीं सकते मेरे पास। एक वो लोग जो खुलूस दिल से बारगाह रब्बुल इज्जत की तरफ मायल हो जाते हैं, जिनका कोई अमल दिखावे के लिए नहीं, न अज़ादारी, न आंसू, न ताजियादारी, न मातमदारी। हमारा ये मसला है, लोग देखे कितनी बड़ी मजलिस की है, कितने लोग आए, कितने को खाना खिलाया, कितना मजमा है, और कैसा मैंने मातम किया, कैसे आजादारी की। जहां दिखावा आ जाता है शैतान अपने कंट्रोल में कर लेता है, और जहां खुलूस पैदा हो जाए, लिल्लाहियत पैदा हो जाए, अमल अल्लाह के लिए किया जाए, तो वहां पहले से शैतान हार जाता है कि मैं तुम्हें अपने कब्जे में नहीं ले सकता। और जो खुलूस नियत के साथ और उसके ऊपर भरोसा करते हैं, मैं उन्हें धोखा नहीं दे पाता, जो खुदा की दात पे भरोसा करते हैं और खुलूस के साथ काम करते हैं। दूसरा वो ग्रोह, दूसरी वो पार्टी जो अपने लिए पसंद करते हैं, वही दूसरों के लिए पसंद करते हैं, तो मैं उनको अपनी तरफ मायल नहीं करता। हमें ये पसंद है कि हमारे पीठ पीछे हमारी कोई बात न करे, हमारे खिलाफ न बात करे, मुझे अच्छा नहीं लगता। तो थोड़ी देर हम भी ये सोचें कि जब हमें ये पसंद है कि हम, हमारा तस्करा किसी के सामने न किया जाए, तो हमें भी वैसे ही करना चाहिए कि हमारा भी तस्करा किसी के सामने न हो। हम जहां भी कोई बात उसके खिलाफ निकले, उसके खिलाफ प्रोपेगंडा, उसके खिलाफ गलत सोच, बदज़नी ये पैदा कर लेते हैं, इसलिए कि जब हमें अपने लिए पसंद नहीं है तो वही दूसरों के लिए पसंद हो। और जहां इंसान ये करे कि हमें जो पसंद है वो दूसरों के लिए पसंद नहीं करते, वहीं शैतान गिरफ्तार कर लेता। शैतान कहता है मैं उनके ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाता। तीसरा वो गुरु जो मुसीबत के वक्त सब्र करते हैं और वावहला और फरियाद नहीं करते, मुसीबत के आलम में खुश खुर्रम रहते हैं, दूसरों को इत्मीनान और सुकून देते हैं, दूसरों की जिंदगी से सुकून नहीं छीनते, वावहला और फरियाद नहीं करते, तो यकीनन ऐसे लोगों पर शैतान कंट्रोल नहीं कर पाता। कितने भी इंसान नमाज दुआ अमाल करे, अगर ये पांच चीजें सिफतें नहीं है तो हर काम में रियाकारी होगा, खुदा पे भरोसा नहीं होगा, अपनी पसंद को पसंद नहीं करार देगा, दूसरों के लिए पसंद नहीं करेगा, जो मुसीबत आएगी उस पर सब्र नहीं करेगा, वावहला करेगा। सब्र का मतलब ही है उस पर इजहार न किया जाए। और चौथा वो गुरु जो खुदा के लिए दिए हुए पर राजी हो जाए, खुदा ने जिस हाल में हमें रखा है राजी रख, नहीं अल्लाह मेरे लिए क्यों ऐसा किया, मेरे लिए क्यों किया, ये क्यों किया, वो क्यों किया, तो यकीनन शैतान कंट्रोल रखता है, वो वसवसा दिलाता है,
अलग अलग सोच पैदा कर देता है, लेकिन जो खुदा की रजा पे राजी हो जाते हैं उनके ऊपर शैतान के चंगुल और पंजे नहीं चलते हैं। अगर इतनी बात आ गई है तो ये अकीदा बना ले, तो यकीनन ये अकीदा हमारे लिए हयात भी है, और इस पर मुसलसल चलते रहे तो ये हमारी जिंदगी बन जाएगी। पांचवा वो गुरु, शैतान कहता है जो दिन रात खुदा की तस्बीह करते हैं, खुदा को याद करते हैं, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानते हैं, अल्लाह के अहकाम के दिन की तरफ मुतवज्जे हैं, तो मेरे अजीजों अकीदे के एतबार से खुदा का जिक्र हो, अकीदे के एतबार से खुदा वंदे आलम से वाबस्ता हो जाए, शैतान को छोड़ दे। तीसरा ये है कि जिक्र दिल की सफाई और जिला बख्श होती है। दिल की सफाई हो जाती है अगर इंसान से थोड़ी देर एक घंटा मजलिसे हुसैन सुने, जिक्र हुसैन सुने, जो जिक्र इलाही भी है, जिक्र रसूल भी है, जिक्र दीन भी है, जिक्र शरीयत भी है, तो याद रखिए कि ये दिल की सफाई होती है। तमाम कुदूरत नफरत बोक्स एनाद इस दिल से निकल जाता है, दिल साफ हो जाता है और दिलों में ताकत पैदा हो जाती है। जिस तरह आईना के लिए मिरर को हम साफ सफाई करते हैं, इसी तरह दिल के लिए भी जरूरी है कि वो साफ सफाई करे। सियाह रंग हो, दिल को जिक्र खुदा से साफ और रोशन किया जाता है, जैसा कि नहजुल बलागा में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन अल्लाह सुबहानहु व तआला जाल जिक्र जलाउल लिल कुलूब, बेशक खुदा सुबहानहु तआला ने जिक्र को दिलों के लिए रोशनी और चमक का जरिया बनाया है। चौथा फायदा यह है कि जिक्र करने वालों पर खुदा का अजाब नहीं आता। अगर इंसान खुदा का जिक्र करे, खुदा की याद करे, अहले बैत का तस्करा करे, मोहब्बत अहले बैत करे, तो अल्लाह का अजाब नाजिल नहीं होता। कम अज कम फर्श अदा पे बैठने का एक फायदा तो यह है कि जितनी देर फर्श अदा पे बैठे रहेंगे, अगर सवाब नहीं मिलता है तो अजाब से बचे रहते हैं। इस वक्त कोई गुनाह नहीं होता, ये फायदा है जिक्र इलाही का, जिक्र खुदा का, जिक्र हुसैन का। जब तक मजलिस हुसैन में बैठेंगे कोई गुनाह नहीं लिखा जाएगा। ये राइट वाले फरिश्ते मसरूफ रहेंगे लिखने वाले, ये बैठे रहेंगे, इससे बड़ा सिला क्या हो सकता है। अगर जमीन पर एक जमात, खुदा फरमाता है अगर जमीन पर एक जमात और एक गुरोह पे अजाब आने लगे और उनमें से एक शख्स मेरा जिक्र करने लगे तो मैं तमाम से अजाब दूर कर देता हूं। ए मेरे पैगंबर, जहां तुम रहते हो इसलिए मैं अजाब नाजिल नहीं कर रहा। कितने गुनाहगार हैं, बाकी अंबिया और मुरसलीन के जमाने में देख लिए फौरन अजाब नाजिल हो जाता है, लेकिन हे मेरे रहमतुल आलमीन, जहां तुम रहोगे अजाब नाजिल नहीं हो गया। मुबाहले में सब चले गए, कोई मुकाबला नहीं कर रहा है, इसलिए कि पैगंबर हैं तो अल्लाह अजाब नाजिल नहीं करेगा। झूठे पर लानत कैसे होगी, मुकाबला नहीं किया। तो मेरे अजीजो, बहुत से फायदे हैं, और जिक्र इलाही के पांचवा फायदा नजात और कामयाबी का सबब बनता है। जो सच्चे मानों में, सही मानों में जिक्र इलाही करते हैं वो असल में नजात और कामयाब होते हैं। वस्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लहून, अल्लाह का जिक्र या ज्यादा ज्यादा करो, अल्लाह का तस्किरा, खुदा का तस्किरा, खुदा का खौफ, खुदा की मारिफत, खुदा की मोहब्बत, खुदा की इबादत, खुदा की हिताब, खुदा के अहकाम पर अमल, यकीनन ये तस्बीह इलाही है जो नजात का भी जरिया है, कामयाबी का भी वसीला है। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये नजात और कामयाबी के जिम्मेदार हुसैन इब्न अली हैं। इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजा, बेशक हुसैन हिदायत के भी चिराग हैं और कश्ती नजात। मेरे अजीजों, बहुत से फायदे हैं,
फिर इंशाल्लाह कभी गुजारिश होंगे, लेकिन हमारा मतलब यह है कि ये जिक्र इलाही, याद इलाही, खौफ खुदा, ये एक अकीदा है। इस अकीदे को मुसलसल बाकी रहना ये हयात है। हुसैनी जिंदगी, हुसैन वालों की जिंदगी ये हो कि वो जिंदा रहते हैं, मुर्दा नहीं होते। न दिल मुर्दा होता है, न दिमाग मुर्दा होता है, न अमल मुर्दा होता है। ये चले भी जाए तब भी जिंदा रहते हैं, और बाद में आमाल ऐसे छोड़ देते हैं जिनका तस्करा होता रहता है, जिंदा रहते हैं। कोई इमाम बारगाह बनाता है, कोई मस्जिद बनाता है, कोई सबील रखता है, वो चले भी जाए तब भी उनके नाम बाकी रहे। सलावात वाल मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब्दुल्ला मुबारक ने मक्के के सफर में एक जवान को देखा, यह है अकीदा। मिनहाजुस सादिकीन में लिखा है कि अब्दुल्लाह मुबारक कहते हैं कि मैं एक साल हज के सफर पे जा रहा था कि काफिले से दूर रह गया। मैंने एक जवान को देखा जिसकी उम्र 14 साल थी और उसके साथ कोई साजो सामान नहीं था, खाने पीने की चीज नहीं है। हमारा कोई भी सफर हो, ज़ियारत का सफर हो, हज का सफर हो, पहले एक बैग तो तैयार होता है खाने पीने का। सुबह का ये खाना, दोपहर का ये खाना, बस में ये खाना, उठना तो ये खाना, बैठना तो ये खाना, नाश्ते के बाद ये खाना, खाने के बाद ये खाना, खाने से पहले वो खाना, सोते वक्त ये खाना और सोते से पहले जागते हुए ये खाना, कितने खानों के नाम है। कोई सामान सफर का, साजो सामान नहीं लेते। एक तो जो अल्लाह की तरफ जाते हैं, इमाम की तरफ जाते हैं, तो ये अकीदा ये होता है जिनका कि खुदा के हम मेहमान हैं, और मेहमान का ख्याल रखना मेजबान का हक है, तो हम क्यों एहतमाम करें। वो जिस आलम में मेजबान रखेगा, हम मेहमान उसके लिए राजी रहेंगे। अजीजो, खाने पीने की कोई चीज नहीं थी। मैंने उससे कहा, है जवान, क्या तुझे अपने ऊपर रहम नहीं आया, इस हालत में, इस बयाबान में जा रहे हो। उस जवान ने फरमाया, मैं हमेशा ऐसे ही सफर करता हूँ। मैंने कहा, खाने पीने पानी कहाँ से लेते हो। उस जवान ने आसमान की तरफ इशारा किया। मैंने उसके इम्तिहान के खातिर कहा, मुझे प्यास लगी है। उस जवान ने आसमान की तरफ हवा में हाथ बुलंद किया, एक पानी का बर्तन, थोड़े से बर्फ पकड़ कर ले आया। हाँ मेरे अजीजो, यकीनन जब खुदा की तरफ इंसान कदम बढ़ाता है तो खुदा उसका जिम्मेदार होता है, और खुदा हर दर्द के साथ एक फरिश्ता मुअय्यन करता है, और वो फरिश्ते इस दर्द को मेरी कब्र में हदिया करते हैं। मेरे अजीजो, जिक्र आले मोहम्मद यही तो कमाल है, इंसान की जिंदगी के फायदे हैं, और इंसान हर मंजिल पे कामयाब होता है। यही हर इंसान के दिल दिमाग और फिक्र ख्याल में होना चाहिए कि जब अल्लाह के लिए कोई काम करता है तो अल्लाह उसकी नुसरत मदद करता है, और हर आलम में बहुत बड़ी दौलत देता है। अजीजो, मैं इस बात को, इस मसाइल को आगे बढ़ा सकता था, लेकिन अकीदतन इंसान ये देखे, जब खुदा पे भरोसा हो जाए, खुदा पे यकीन हो जाए, तो उसके लिए कोई रास्ता बंद नहीं होता। सोच ले अल्लाह, अल्लाह अता कर देता है, जरूरत मांगने से पहले अल्लाह पूरी कर देता है। शर्त यह है, इंसान काम खुदा के लिए करे, खुदा के इत्मीनान के लिए करे, खुदा की खुशनुदी के लिए करे। खुदा बंदे आलम ने उसे यकीनन अपने मकाम तक लेके गया। एक अरबी है, तवज्जो करिएगा, अरब का रहने वाला है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बेपनाह मोहब्बत रखने वाला है। मदीना आया,
मस्जिद नबी में मौजूद लोगों से पूछा, यहां सबसे बड़ा सखी कौन है, अता करने वाला कौन है। कहा, अगर सखी इंसान है तो काफिर ही क्यों ना हो, उसके ऊपर अजाब नाजिल नहीं होता, उसे जहन्नम में नहीं डालेगा, हाथ इंतहाई है। और अल्लाह मोमिन की अलामतों में से बताया वो सखी है, सखावत के ऊपर अजाब नाजिल नहीं होता। सामरी था, तीन मर्तबा अल्लाह ने लानत की है, जनाब मूसा के बाद उसने गौशाला की परस्तिश शुरू करा दी, 10 दिन ज्यादा जनाब मूसा रह गए तो खुदा से हटा के दूसरी तरफ उसने मायल कर दिया, यहां तक कि जनाब मूसा उसे कत्ल करने जा रहे हैं, अल्लाह ने आवाज दी इसे कत्ल न करो, इसके दोनों हाथ सखावत के लिए बढ़ते रहे। यानी जब भी इंसान सखावत करता है तो बहुत से मुश्किलात से वो बच जाता है। हमारा मसला है कि हमारा पेट भर जाए, हम खुश हो जाए, हम खा लें, लेकिन इंसान जिंदा कह रहता है। ये अकीदा बना लो कि सखी बनो, करीम बनो, खुद खाओ दूसरों को खिलाओ। बात आएगी, आप तवज्जो के साथ अगर सुन लेंगे तो बात मुकम्मल हो जाएगी। मेरे अजीजो, सखावत इतनी आला डिग्री है, इतना अफजल तरीन अमल है कि अल्लाह ने इसे आला मकाम पे रखा है। ने कहा कि मदीने में सबसे बड़ा सखी कौन है, सुनेंगे सब लोगों ने मिलकर कहा, हुसैन इब्ने अली से बड़ा कायनात में कोई सखी नहीं। हुसैन क्यों अमल कर रहे हैं, ताकि अकीदा बन जाए, और अकीदे के मातहत जो जिंदगी गुजारे वो हयात की राह से में आमादा हो जाए और हयात रखे। जो सखी है वो कभी नहीं मरता। हातिम ताई गैर मजहब का था, आज तक जिंदा है, वो अपनी सहावत को दिया। वो शख्स इमाम की खिदमत में आया और उसने कहा, फर्जंदे रसूल, मैं 1000 तलाई सोना दीनार का मकरूज हूं, 1000 सोने दीनार का मैं मकरूज हूं, और मैं आपकी सखावत का शोहरा सुन चुका हूं, आम है आपके बारे में कि आप बड़े सखी हैं, आपके पास आया हूं, आप मेरा कर्ज अदा कर दें। तवज्जो करिएगा, बात सीधी सीधी है लेकिन दिल में उतरना चाहिए, अकीदा बन जाए ताकि हयात बाकी रहे और हयात हुसैन के साथ रहे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तुमसे 3 सवाल पूछूंगा। कभी कभी मोहम्मद और आले मोहम्मद मांगने वाले को दे देते हैं, कभी कभी बगैर मांगे देते हैं, और कभी कभी मांगने वाले से कुछ सवाल पूछते हैं ताकि उसका अकीदा मालूम हो जाए। चाहे तो ऐसे दे देते, लेकिन इमाम हुसैन ने इम्तिहान लिया, सवाल लिया, कहा ये थैलियां हैं मेरे पास, मैं तुझे दूंगा, लेकिन मैं तुझसे 3 सवाल पूछता हूं, अगर तूने सबके दुरुस्त जवाब दे दिए तो मैं तुम्हारा तमाम कर्ज अदा कर दूंगा। अल्लाह अकबर, हुसैन सवाल पूछ रहे हैं। हो तो ऐसा कि जो हुसैन के सामने सवाल के जवाब देने के लायक हो जाए तो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन जब ये सोच लें कि आले मोहम्मद आ जाएंगे और उनके सामने हमें खड़ा होना पड़ेगा और उनके सामने हमें अच्छाई और बुराई अपनी बतानी पड़ेगी तो कितनी शर्मिंदगी होगी, कितनी रुसवाई होगी। वो कहेंगे, हमारी मोहब्बत का नाम लेते थे, हमारी मोहब्बत पे दम भरते थे और हमारे अहकाम की मुखालफत। तवज्जो करिएगा मेरे अजीजों, अगर तूने सबके दुरुस्त सवाल के जवाब बता दिए तो मैं तुम्हारा तमाम कर्ज अदा कर दूंगा, और अगर तुमने 2 सवाल बताए जवाब दिए तो मैं कुल दौलत के 2 हिस्से तुम्हें दे दूंगा, 1 हिस्सा रख लूंगा, और अगर तुमने 1 बताया तो 1/3 दूंगा,
तीन सवाल मैं पूछ रहा हूं, तवज्जो करिएगा, तो फिर मैं तुम्हारे कर्ज की एक तिहाई तुम्हें दे दूंगा। उस आराबी ने, उस देहाती ने इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ मुतवज्जे होके फरमाया कि मौला, आप जैसा साहिब इल्म अक्ल मुझसे जाहिल से सवाल पूछे तो क्या मैं जवाब दे पाऊंगा? हाँ, मैं तैयार हूं, जो नहीं आएगा वो आपसे पूछ लेंगे। कभी अपने इल्म पे फख्र नहीं किया, गुरूर नहीं किया। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे पास आए क्यों? कहा, आपके नाना ने कहा कि सबसे न मांगा करो, जो अरबी है शरीफ उससे मांगो, जिसका चेहरा वजीह हो उससे मांगो, जो हामिले कुरान हो उससे मांगो, जो करीम हो उससे मांगो। तो ये चारों सिफत मैंने आपके अंदर देखी, लिहाजा मांग लिया। का तूने मुझे मेरे नाना की हदीस याद दिलाई, तो मेरे नाना ने भी कहा सबको इतना न दे दो, सबको बराबर न दे, जिसको भी दो उसकी मारिफत के एतबार से दो। अल मारूफ बे कदरिल मारिफा। हम कहते हैं हम सबको देते हैं, जो भी मेरे पास आता मैं 100-100 रुपया सबको अदालत इंसाफ के एतबार से दे दें। अगर अल्लाह भी ऐसे ही अदालत से देने लगे, सबको 100-100 रुपया बांट दे, किसी को 1,00,000 देता है, किसी को 1,000 देता है, किसी को 10 रुपया देता है, जिसकी जो जरूरत है, अल्लाह आदिल नहीं है क्या? हम कहते नहीं, हम तो इतने ही देते आ रहे हैं, लिहाजा हम इतना ही देंगे। तो अल मारूफ बे कदरिल मारिफा, जिसे भी दो उसकी मारिफत, उसकी कदर, उसके इल्म के एतबार से दो। मजलिस अच्छी लग रही है, मजलिस में कुछ मिल रहा है, उसकी मारिफत के एतबार से दो, उसके कदर के एतबार से दो, उसके इल्म के एतबार से दो। वाह वाह, आहा, नारा, ये सब लगाते रहो ताकि इंसान ये सोचे कि हाँ उसकी कद्र हो रही है और वो इल्म दे रहा है। तो तूने मुझे मेरे नाना की हदीस याद नहीं थी, मेरे नाना ने कहा सबको ऐसे ही न दे दिया करो, जिसको भी दो उसकी मारिफत के एतबार से दो। अब बात दरमियान में आ गई तो सुन लो, अक्सर लोग कहते हैं हमें एक हिस्सा क्यों दिया, मौलाना को दो क्यों दिया? उनके इल्म, उनकी मारिफत के एतबार से दिया जाए। यही तो एतराज खैबर में अली इब्न अबी तालिब के लिए किया गया रसूल खुदा से, या रसूलल्लाह हम तो 39 दिन आए, आपने एक एक हिस्सा दे दिया, अली सिर्फ एक दिन आए, आपने ने डबल दे दिया। कल मारूफ बे कदरिल मारिफा, जिसे भी दो उसकी मारिफत के एतबार से दो, उसकी लियाकत के एतबार से दो, उसके इल्म के एतबार से दो, उसकी चाहत के एतबार से दो, उसके खलूस के एतबार से दो। मैं भी कोई जंग पढ़ता, वाह होती, बात खत्म हो जाती, मैं भी नुक्ते पढ़ सकता, फजाइल पढ़ सकता, लेकिन हर फजाइल में हिदायत है, रहनुमाई है, हुसैन का पैगाम है, अकीदे की मजबूती है। अकीदा मजबूत होता जाएगा तो हयात बनती जाएगी, इसी अकीदे पे कायम और दायम रहेंगे तो हमेशा आबाद और साब रहेंगे। सलावात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वअज्जिल फरजहु। तो मेरे अजीजो, फिर आपने फरमाया मुझे बताओ कौन सा अमल सबसे बेहतर है, अफजलुल अमाल क्या है? हम बहुत सी चीजों को सबसे अफजल अमल समझ लेते हैं। इमाम हुसैन के सामने देखे ये अकीदा हो रहा है और अकीदा मजबूत हो रहा है, हुसैन पूछ रहे हैं अफजलुल अमल सबसे बेहतर अमल कौन है, तो हजारों बता देते हैं। लोगों के दरमियान में बैठना, इल्म हासिल करना, लोगों के साथ जाना, लोगों के साथ खाना खाना, लोगों के हमदर्दी पैदा कर देना। उसने आवाज दिया अस्सिकतु बिल्लाह, अल्लाह की जात पे तवक्कुल करना, भरोसा करना, एतमाद करना, सबसे बड़ा अफजल अमल है मारफते खुदा के साथ खुदा के ऊपर एतमाद और भरोसा करना।
इसलिए कि तवक्कुल आला डिग्री का नाम है। खुदा की जात पे भरोसा करना सबसे अफजल अमल है। खुदा की जात पे अगर इंसान को तवक्कुल हो जाए तो वो कायनात का सबसे बड़ा अमल कर लिया, उसका रिस्क भी उसी हो जाएगा, शैतान भी उससे हार जाएगा और इंसान आगे इज्जतदार बना रहेगा और कभी दुनिया में परेशान नहीं होगा। जिसकी जिंदगी से तवक्कुल खत्म हो जाता है वो हजारों मसाइल में, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, जमा कर लो, वो मुसीबत आने वाली है, वो तकलीफ आने वाली है। जो खुदा की जात पे भरोसा कर लेते हैं तो खुदा उसके लिए काफी हो जाता है। मैं यतवक्कल अल्लाह फहुव हसबुह, जो खुदा की जात पे भरोसा करते हैं खुदा उनके लिए काफी है। अब हम ये सोच लें कि हम खुदा की जात पे भरोसा करते हैं या नहीं करते। हर आदमी का दावा है कि हमसे बड़ा खुदा वंदे आलम की जात पे भरोसा करने वाला कोई नहीं है। लेकिन ये सोचो, जितना एक बच्चा अपने बाप पे भरोसा करता है क्या इतने ही हम अपने खुदा पे भरोसा करते हैं? अल्लाह अकबर। बच्चे से कहिए कि जो मैं लाया हूं खाने पीने की चीज, चॉकलेट, खिलौना, ये आज खेलो, उसे तोड़ो नहीं, उसे खराब ना करो, जो बच जाए कल के लिए रखो, कल की जरूरत है तो वो कहेगा जो बाप मेरा आज ला सकता है वो कल भी दे सकता है। तो अगर इतना तवक्कुल, इतना भरोसा जितना इंसान को अपने खुदा के ऊपर होता है, अपने वालिदैन के ऊपर होता है, इतनी अपने खुदा के ऊपर हो जाए तो मुश्किलात खुद ब खुद हो जाएंगे और ये अफजल अमल होगा, अच्छा अमल होगा और अच्छे अमल का अच्छा सिला मिलता है, अच्छा बदला मिलता है। जितना एक इंसान अपने लायर के ऊपर भरोसा करता है, क्या अपने खुदा के ऊपर भरोसा करता है? कहते हैं लॉयर से, डॉक्टर से कोई बात ना छुपाओ, वो कब किस तरीके से तुम्हें पता और कामयाब कर ले। तो अल्लाह भी तो यह कहता है कि रात के सन्नाटे में आओ, मुझसे बात कर लो, मुझे अपना राज व नयाज जाहिर कर दो, नमाज शब और तहज्जुद पढ़ के खुदा की जात पे भरोसा कर दो, मुझे सब कुछ मालूम है। लेकिन तन्हाई में आके तुम इकरार कर दो कि अल्लाह मुझसे ये हो गया, तू गफूर रहीम है, तो तवक्कुल की दूसरी मंजिल, तीसरी मंजिल मेरे अजीजों मुझे आगे बढ़ना है। जितना एक मुर्दा अपने जिंदों पे भरोसा करता है, क्या इतना हम खुदा पे भरोसा करते? मुर्दा अपने आप को जिंदों के हवाले कर देता है, उनके ऊपर तवक्कुल करता है। अब चाहे जैसे गर्दन उठाओ, चाहे जैसे बदन पलटो, चाहे पानी निकालो, जहां से कपड़ा उतारो, जिस तरीके से कपड़ा पहना लो, कभी वो मना नहीं करता कि कब्र में इतना पानी है मुझे क्यों डाल रहे हो। हाँ, सिर्फ जबान उसकी बंद हुई है, वो नहीं कह सकता, लेकिन उसके सारे आवाज जवारी जारी तो है, वो देख रहा है। जो गीले बिस्तर पे कभी माँ बाप को सोने नहीं देता था, आज खबर में इतना पानी है मजबूरन डाल देता है, क्या उसे तकलीफ का एहसास नहीं होता? लेकिन जो कि उसने अपने आप को बिन जिंदों के हवाले कर दिया है, तो क्या इतना ही तवक्कुल, इतना ही भरोसा हम अपने खुदा के ऊपर करते नहीं करते? तो इसका मतलब यह है कि अफजल अमल हमारे पास नहीं है। उसने जवाब दिया, मैं इससे और आगे नहीं बढ़ सकता, बहुत सी मिसालें हैं। खुद अमीर अल-मोमिनीन की तलवार चलाने की, और जब काफिर के हाथ में तलवार थी और उसने कहा, उसके हाथ से तलवार छूट गई, उसने कहा अली आप बड़े सखी हैं, क्या क्या चाहता है, क्या अपनी तलवार मुझे दे दो। मेरे अजीजों मौला ने तलवार दे दी, आवाज दिया, क्या ये तू समझता है तलवार काटती है? जब उसके हाथ में तलवार आ गई तो उसने कहा अली तुम्हें कौन बचाएगा? तो एक मरतबा अली ने कहा वो बचाएगा। इतना तवक्कुल भरोसा अली इब्न अबी तालिब का, दुश्मन के हाथ में तलवार, अली इतना इत्मीनान के साथ खुदा के जात पे भरोसा कर रहे हैं। काफिर ने तलवार फेंक दी, कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अली के तवक्कुल और भरोसे को देखे, सलावत पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद, اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم। तो अजीजान मोहतरम,
अंदाजा लगाएं, सोचें, गौर करें, फिक्र करें, हम अपने ऊपर इसे आजमाएं कि क्या खुदावंद आलम की इतनी तवक्कुल और भरोसे वाली जिंदगी हमारी है। अगर ये अकीदा है और अकीदे को मजबूत कर लिया तो यही हयात है। कहां कहां से लेके आ रहा, हुसैनी लाइफ, हुसैनी जिंदगी, हुसैन के चाहने वालों की जिंदगी यही है जो खुदा की जात पे भरोसा कर। अल्लाह अकबर। मौला हुसैन ने कहा पास हो गए, ये वन थर्ड ले। दूसरा सवाल ये है, क्या आपने उसकी तारीफ की और जवाब देने पे बड़ी तारीफें दी। फिर आपने फरमाया ये बताओ इंसान के लिए कौन सी चीज बाई से जीनत है। अल्लाह अकबर। तीन सवाल हुसैन इब्न अली ने किया। अफजलुल आमाल क्या है? मारफत खुदा, तवक्कुल खुदा, और मुसीबत से बचने का जरिया क्या है? ईमान बिल्लाह, अल्लाह के ऊपर ईमान लाना। हर मुश्किल परेशानी में खुदा की जात पर ईमान लाओ, मुश्किलात खुद ब खुद खत्म हो जाएंगे। इसलिए कि सब्र भी ईमान का हिस्सा है। सब्र के दो हिस्से, ईमान के दो हिस्से, सब्र और शुक्र। अब एक अलग मौजू निकल जाएगा लिहाजा रोकते हैं। कहा तू भी पास हो गया, ये बता मुसीबत से बचने का जरिया क्या है? काला ईमान बिल्लाह, ईमान खुदा की जात पे ईमान लाना, भरोसा। फिर मौला हुसैन ने उससे तीसरा सवाल, आवाज इंसान की जीनत और खूबसूरती क्या है? इंसान सबसे ज्यादा खूबसूरत कब होता है? तवज्जो करिएगा। तो उसने आवाज दिया मौला, अल इल्म मा अल हिल्म, अगर इल्म वाला है तो उसके अंदर बर्दाश्त करने की ताकत। हम कुछ किसी के बारे में जान लेते हैं तो हजारों से कहते हैं बर्दाश्त नहीं होता, और उस तरीके से हम तुम्हारे बारे में दसों साल सुनाते हैं, बीसों साल सुनाते हैं, और अल्लाह सब कुछ जानता है। अगर वो आम कर दे तो अल्लाह पहले हलीम है, बुर्दबार है, बर्दाश्त करता है, और उसके बाद कहता मैं जानता हूं। लिहाजा ये जरूरी नहीं है कि लोग कहते हैं अरे मुझसे हर बात बर्दाश्त नहीं होती, मैं मुंह के जवाब दे देता हूं। मेरे अजीजों, अगर अल्लाह भी ऐसे जवाब देने लगे तो क्या होगा? अल्लाह जानते हुए भी बर्दाश्त करता है। तो कामयाब इंसान वो है जो अफजलुल आमाल, बेहतरीन आमाल, मुसीबत से बचने का जरिया और इंसान की खूबसूरती। सबसे ज्यादा इंसान खूबसूरत होता है कि कम बोले। फौरन जवाब नहीं, बुर्दबारी, बर्दाश्त करने की ताकत रखे। जिसके अंदर बुर्दबारी और बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है वो हसीन और खूबसूरत नहीं। जाहिरी चीजों से अपने आप को सजा संवार सकता है, लेकिन इंसानियत नहीं सजेगी संवरेगी जब तक उसके अंदर बर्दाश्त करने की ताकत ना। हसन मुज्तबा का हिल्म देखिए, और बर्दाश्त करने का अजीम तरीन पहाड़ सैयद सज्जाद का। अच्छा, इमाम हुसैन ने फरमाया अगर कोई ऐसा हो जिसके पास इल्म ना हो तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकता, किसी के बारे में कुछ जानता ही नहीं है तो वो क्या बर्दाश्त करेगा। हम किसी के बारे में सुन लेते हैं तो अब बर्दाश्त नहीं होता किसी न किसी से बता दें, अरे वो मेरा दोस्त है, मेरा साथी है, वो हमारा हमदम है, कहीं छोटी सी खबर आई दसों तक बांट दिया। अल्लाह अकबर, रोजाना ये तमाशे देखे जाते। अगर कोई न जानने वाला हो तो क्या करे? आवाज दिया कि अल मालो माल करम, बस मैंने बात तमाम कर दी। अगर इल्म वाला नहीं है, बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो माल के साथ करम नवाजी और सखावत करे। अगर इंसान के पास कुछ भी है तो सिर्फ अपनी जात तक न रखे बल्कि उसके एतबार से सखावत करे तो कामयाब होगा, और जो सखी है वो हर मंजिल पे कामयाब होगा। मेरे अजीजों,
ऐसी मंजिल पर अगर आपने देखा तो इस मंजिल पर आ जाइए कि हुसैन इब्ने अली के चाहने वालों, हुसैन इब्ने अली ने कैसी सहावत की। हुसैन इब्ने अली ने आबादी अल माल माल करम, मैं इल्म भी रखता हूं तब भी इल्म मेरे पास है, माल भी है तब भी करम भी है। तीसरे का जवाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक शख्स को देखा, इमाम मदल्लमे करबला ने एक शख्स को देखा कि वो एक नजिस जानवर यानी कुत्ते को खिला रहा है और साथ खुद खा रहा है। तवज्जो करिएगा, जोहर के वक्त था, मस्जिद के कोने में कुछ लोग हुसैन इब्ने अली के इर्द गिर्द बैठे हुए, फर्जंदे अली के लब गोया हुआ, मुस्कुराए और एक दास्तान बयान की। क्या दास्तान, क्या वाकया है? का एक दिन एक गुलाम को मैंने देखा जो एक नजिस जानवर कुत्ते के साथ खाना खा रहा है, एक लुकमा उसे खिलाता है, एक लुकमा खुद खाता है। जब उसकी वजह पूछी गई तो कहा मेरी माली हालत ठीक नहीं है। हम सोचे नहीं बच जाए तो दो किसी को, लेकिन नहीं नहीं है तो दो ताकि आ जाए। तब तुम किसी को दोगे तो कोई तुम्हें देगा, तुम किसी को मना कर दोगे तो तुम्हें मना कर दिया जाएगा। हमारे जेब में कोई भी पैसा डालता है फला गरीब मस्कीन फकीर को दे देना तो हम ठोक बजाते हैं कि मुस्ताहक है या नहीं, जरूरतमंद है या नहीं। उसके जूते को हम जाए घिसवा देते हैं अपने दरबार में बुलाते बुलाते, अगर अल्लाह भी ये देख ले कि हम मुस्ताहक है या नहीं। इमाम ने फरमाया जो भी फकीर आए दे दो, ये ना देखा करो कि वो जरूरतमंद है मुस्ताहक है या नहीं। मुस्ताहक का मौला कैसे दे दे, अगर अल्लाह भी यही देखने लगे कि तुम मुस्ताहक हो या नहीं तो फिर तो किसी आलम में नहीं, न तुम्हारी नमाज इस लायक है, न तुम्हारी दुआ इस लायक है, न तुम्हारा तवक्कुल इस लायक है, न तुम्हारा ईमान इस लायक है, न खौफ इस लायक है कि कुछ दिया जाए। अल्लाह हमें वो भी देता है जिसके हम मुस्ताहक नहीं है और वो भी देता है जिसके हम मुस्ताहक है। सलावात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये अकीदा अगर इंसान की जिंदगी में हो जाए तो हर मंजिल पे कामयाब हो जाएगा। वो इमाम हुसैन ने देखा कि खुद खाना खा रहा है और साथ में उस जानवर को भी खिला रहा है। जब उसकी वजह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उसने कहा मेरी माली हालत, मेरे रिस्क, मेरी परेशानियां बहुत ज्यादा हैं, रिस्क के मसले हैं। कहते अपने घर वाले को खिलाएं, लोगों को खिलाएं, हम इनको दें कि उनको दें, हमारे बची हुई चीज दूसरों को दी जाती है, अपने रिस्क तोड़कर कम करके किसी को नहीं दिया जाता। मेरी माली हालत बहुत ठीक नहीं है। ऐ फरजंदे रसूल, ए रसूल खुदा के बेटे इमाम हुसैन, मैंने सोचा शायद इस नजिस जानवर कुत्ते को खुश करने के सबब से मेरी माली हालत ठीक हो जाए। वो एक नजिस जानवर को भी खुश कर दे, उसकी खुशी का जरिया बन जाता है, मेरी माली हालत ठीक हो जाए, बेहतर हो जाए। शायद खुदा चाह ले कि एक दिन मेरी मुराद पूरी हो जाए और अपने यहूदी आका से हमें नजात मिल जाए। मैं मदद इसलिए कर रहा हूं कि जालिम से मुझे नजात मिल जाए। तो एक हुसैन ने अकीदा दे दिया इस वाक़े को बयान करने के लिए। जब किसी जालिम सितमगर मुसीबत ज़दा परेशान हाल बीमारी तकलीफों से बचना चाहो तो दूसरों को खुश करने की कोशिश करो, तुम्हारी राहों में खुशी आ जाएगी। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। और मैं यहूदी का गुलाम हूं, वो मेरा आका है, मैं चाहता हूं कि उससे नजात मिल जाए। मैंने गुलाम की बात सुनी और उसके यहूदी आका के पास गया, 200 दीनार उस यहूदी को दिया ताकि ये गुलाम को खरीद लूं। वो यहूदी मेरी मुराद समझ गया, मेरा मकसद समझ गया और उसने कहा कि वो गुलाम आप पर फिदा, मैंने दे दिया। फर्जंद रसूल यहूदी है फिर भी हुसैन आए हैं
तो मकसद मुद्दा समझ गया। अब आ जाइए, गुलाम जानता है कि हुसैन के राह में देने वाला कभी जाये नहीं होता, रायगा नहीं जाता, बर्बाद नहीं जाता। हुसैन यहूदी है फिर भी राय हुसैन ने। हुसैन की सब तारीफ कर, यहूदी, ईसाई, मजूसी, काफिर, मुशरिक, सब हुसैन। सोचना तो यह है कि यजीद की सिर्फ तारीफ कुछ मुसलमान करते हैं, गैर कौम नहीं करती। वो जानती है जुल्म जुल्म है। न माने रसूल को तब भी रसूल एक अजीम शख्सियत के मालिक। सुनोगे मेरे अजीजों, उसने वो गुलाम आका को दे दिया, पैदा कर दिया, अदिया कर दिया, फर्जंद रसूल इसको आपको मैंने दे दिया, और ये बाग भी मैंने इसके साथ आपको हदिया कर दिया। सिर्फ गुलाम नहीं, बाग भी मैंने इसके साथ हदिया कर दिया। सुनोगे मेरे अजीजो, आपको हदिया किया, वो मुझको 200 दीनार वापस करना चाहता है, लेकिन मैंने कबूल नहीं किया। जो मैंने दे दिया वो लेता नहीं हूँ। यहूदी ने कहा, मैं वो माल कबूल कर रहा हूँ 200, लेकिन गुलाम आपका, ये बाग आपका। मैंने कहा, गुलाम को आजाद मैं कर रहा हूँ, वो बाग भी इस गुलाम को दे रहा हूँ। ये है सखी हुसैन। मैं गुलाम को भी आजाद कर रहा हूँ, ये बाग भी इस गुलाम को दे रहा हूँ। इस यहूदी की बीवी वहाँ मौजूद थी, उसने ये माजरा देखा और विज्द में आ गई, मोहब्बत में आ गई, मुसलमान हो गई, अपने महर को अपने शौहर को बख्श दिया। और यहूदी भी इस रवैये से इतना मुतासिर हुआ, कहा कि मैं भी कलमा पढ़ता हूँ और इस घर को अपनी बीवी के लिए बख्श देता हूँ। इमाम इस दास्तान को बयान करने लगे कि कितना खुश नसीब वो है कि जो खुद आजाद हुआ, बाग भी लेके गया, इधर बीवी ने शौहर की महर माफ किया, शौहर ने बीवी को घर दे दिया, और एक सिर्फ नजिस जानवर की खुशी के नतीजे में कितनी बख्शिशों का सहारा बन गया, वसीला बन गया, सिलसिला बन गया। ये किस वजह से आवाज दिया? किसी दूसरे को खुशी देने का। यह अकीदा और जिंदगी। वो गुलाम भी आजाद हो गया, जिंदा हो गया। रसूल खुदा ने सच कहा, इमाम हुसैन ने फरमाया कि रसूल खुदा ने फरमाया, नमाज सुबह के बाद, अजर जजा के बाद, कीमती तरीन काम बगैर गुनाह के किए हुए किसी का दिल खुश करना, ये अदीम इबादत। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरे अजीजो, बातें बड़ी तुलानी है, लेकिन बात मैं यहाँ तमाम कर रहा हूँ और दुनिया को ये बावर कराना चाह रहा हूँ कि याद हुसैन, जिक्र हुसैन, फलसफा हुसैन अगर तुम जानना चाहते हो। मेरे अजीजो, हुसैन इब्न अली ने कहा, तूने ठीक कहा है, और उसे दौलत दे दिया दो हिस्से। फिर फरमाया, अगर कोई मालदार ना हो तो क्या करे? तो फिर फरमाया कि अल फक्रो महासब्र, फकीर हो तो सब्र करे। अब इस जिम्मे में इंशाल्लाह फिर बातें होंगी। तीन ही लोगों को इस दुनिया में जीने का अख्तियार है, जमीन उन्हीं को उठा दे है। जो इल्म रखे उस पर बुर्दवार और बर्दाश्त करने की ताकत हो, गुस्सा वावेला न हो। दूसरा मालदार हो तो सखी हो। तीसरा फकीर हो तो साबिर हो। इमाम ने फरमाया, अगर किसी में ये तीनों चीजें न हो तो, उस अराबी ने कहा, आसमान से बिजली गिरे वो जल के राख हो जाए। ये तीन ही तरीके से लोग इंसान खूबसूरत हो सकते। इमाम ने उसका जवाब सुना, वाकई तुमने सही जवाब दिए। फिर आपने हुक्म दिया, इसे 1000 मिसकाल सोना दे दिया जाए। उसके अलावा उसे आपने अपनी अंगूठी दी जो 200 दिरहम की थी। उसने अपनी जिंदगी में इमाम से ज्यादा करीम सखी कोई नहीं देखा। बस वो वहां से खुश और मसरूर चला गया। हुसैन ने उसे खुश कर दिया, वो राय हुसैन पे खुश और नाज हो गया। ये अकीदा बता दिया कि हुसैन की मसरत हयात, हुसैन को खुश करना ये बेहतरीन अकीदा है, जो इंसान के लिए असल में जिंदगी का दरिया है, हयात का दरिया है। मेरे अजीजो, मैं कहाँ तक बयान करूँ? हुसैन जिंदगियां बांट रहे हैं, चाहे करबला के मैदान हो
चाहे तन्हाई और गुर्बत का आलम क्यों ना हो, बांटने वाला, तकसीम करने वाला खुद कासिम है। ये जन्नत और जहन्नम को बांटने वाले अली इब्न अबी तालिब हैं, जिन्हें कासिम उन्नार वल जन्ना कहा जाता है। रिस्क बांटने वाले, हयात बांटने वाले, जिंदगी बांटने वाले आले मोहम्मद हैं। मेरे अजीजो, चंद जुमले हैं, बात मुकम्मल हो रही है, आप मुसलसल मसायब सुनते रहते हैं, लेकिन आप आमादा हो जाएं मेरे अजीजो। हाँ, वो शहजादा आमादा शहादत हुए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज किया, या मौला, सब अजीज अंसार अपनी जाने कुर्बान कर चुके हैं, उम्मीदवार हूँ कि मुझे भी मैदान की इजाजत मिल जाएगी। हजरत रो दिए, फरमाया है, जाने हम मेरे भाई के बेटे, क्यों कर मुझे तुझे मरने की इजाजत दे दूं, तू तो मेरे भाई की निशानी है। कासिम ने आवाज दिया, जब आप सरपरस ऐसी मुसीबत में गिरफ्तार हो तो हमसे जाने सारी को अपनी जिंदगी क्यों कर गवारा न करें। मजलों में करबला इस शहजादे की बातें सुनकर बेताब हो गए, बाबादे बुलंद रोने लगे, फिर हाथ पकड़कर खैमे में लाए। अरे रवायत कहती है कि मशहूर अपनी बेटी फातिमा कुबरा के साथ, अरे साहबजादे का किया, खुद बाहर चले गए, मनकूल जनाबे कासिम सब अहले बैत को रोता छोड़कर दोबारा इमाम की खिदमत में रुखसत हुए। फबकल हुसैन वदमहु इला सदरे, मैं नहीं बयान कर रहा हूँ कि हुसैन इब्न अली ने किस तरह जनाबे कासिम को तैयार किया, हुसैन को इजाजत, हुसैन ने किस तरीके से जनाबे कासिम को इजाजत दिया। हाँ मेरे अजीजों, कैसे मंसले हैं, बहुत सी रवायतें हैं, किस आलम में, किस गुर्बत में इजाजत दिया, सारे मसाइब आप सुनते रहते हैं। जब हजरत रोने लगे, बे अख्तियार अपने भतीजे को सीने से लगा के, वो शक्का जय बहु वो ले अमामतिल मौता, कासिम का पैराहन गरीबान बतौर कफन को फाड़ दिया, अमामा बतौर मैयत, अरे एक तरफ का हमामा तहतुल हनक के एतबार से बांध दिया। हाँ दादारो, उसके बाद गोद में उठा के घोड़े पे बिठाया, और कासिम को घोड़े पे बिठाने के बाद हुसैन ने करीब बार बार उतार के अपने सीने से लगाते हैं, इतना रोए अपने भतीजे को लगा के कि आजादारो हुसैन बेहोश हो गए। जनाबे जैनब ने आंसुओं का नजराना पेश किया, आजादारो बड़ा गम है, आप मेहदी उठाएंगे, हमारा जो अरमान था वो करबला में न हो पाया, आले मोहम्मद के जो आरजू थी वो न हो पाई, तो लिहाजा हम मेहदी निकाल के बताते हैं, ए हुसैन तुम्हारी तमन्ना को हम पूरा करने के लिए आए हैं, हम आजादार, अरे आपको पानी नहीं मिला तो सभी लगा के बता रहे हैं कि हम आपको पानी और आपके चाहने वाले को पानी पिलाने के लिए तैयार हैं। अदादारो सुनोगे, सर से पांव तक इमाम ने हसरत की निगाह की, कुछ देर देखते हुए रोते हुए फरमाया, जाओ तुम्हें खुदाए अज़्ज़वजल के सुपुर्द करके मैंने सारे मसाइब छोड़ दिए। बस वो शहजादा मैदान में आकर फौज कुफार के सामने खड़ा हुआ और उम्र सात से फरमाया, तुझे क्यों कर गवारा है कि खुद इस नहर से पानी पिए और घोड़े से राह हो। वह तमन्नाओ अला दालिकल माल मुबाह व औलाद हुसैन इतरतुल बतूल, और औलाद रसूल प्यास की शिद्दत से जहाँ बलब हो और तू इनके लिए एक कतरा भी पानी न दे। उमर साद ने कुछ जवाब न दिया, अब सराने लश्कर से कहने लगा, तुम जानते हो ये बच्चा किस कौम और कबीले का है, आगा हो जाओ, ये कताले अरब के खानदान से है, हैदर कर्रार का पोता कासिम इब्ने हसन है, और इसके सगीर पन पे न जाना, इसके छोटे पन पे न जाना, अगर एक एक शक्ल अलहदा इनसे लड़ता हुआ जाएगा तो किसी को जिंदा नहीं छोड़ेगा, चाहे कि तुम सबके साथ चारों तरफ से घेरा घेर कर एक हमला, एक दफा हमला किया, उनको लड़ने की मोहलत दी न दी, तलवार से टुकड़े टुकड़े कर दिया। रावी कहता, हजरत कासिम की शुजाअत का हाल उमर साद से सुनकर उस बुद्दिल को क्या जुरात हुई होगी, सारा लश्कर खौफ से कांपने लगा। हरचंद कासिम ने मुबारक तलब की मगर कोई सामने नहीं आया, आखिर खुद कलबे लश्कर में घोड़ा डाल दिया, एक ही हमले में 120 सवारों को वासिले जहन्नम कर दिया।
उमर साद ने देखा सारी फौज भागना शुरू कर देती है, अर्दक शामी जो तमाम लश्करों में सबसे ज्यादा शुजा बहादुर मशहूर था, आवाज दी तो घोड़ा देखता है ये तिफल, ये छोटा बच्चा सबको कत्ल किए डाल रहा है, जल्द इसका सर कलम कर दे। वो मलून निहायत गजबनाक हुआ, बोला है उम्र सात ताजुब है तू एक छोटे बच्चे के मुकाबले में मुझे भेज रहा है, तीन दिन के भूखे प्यासे के सामने लड़ने के लिए भेज रहा है, अगर मैं उसे कत्ल भी कर दूं तो मेरी जिल्लत का सबब है। उम्र सात ने कहा तू उससे लड़ने को नंग समझता है, हार समझता है, ये शेर प्यास की शिद्दत से कई दिन के फाकों से मुतमईन न होता तो बकसम खुदा हम में से किसी को जिंदा न छोड़ता। अर्जक ने कहा तो ये क्या कहता है, मेरे चार बेटे हैं उसको भेजता हूँ, ये देख यही कासिम का सर काट लाएगा। ये कहकर उसने अपने एक बेटे की तरफ इशारा किया। रावी कहता है जब अर्जक का पिसर मकाबेला हुआ, शहजादे ने चश्मे जदन से उसे मार डाला, जब वो शकी वासिले जहन्नम हुआ उसका बिरादर सानी दूसरा भाई आया उसको भी कत्ल कर दिया, तीसरा आया उसको भी कत्ल कर दिया, चौथा आया उसको भी कत्ल कर दिया, एक एक बार में फिर नार किया जहन्नम के हवाले किया। जब वो चारों बानी फसाद दो जख्म चले गए और अपने मकाम पे पहुंच गए तो अर्जक की नजरों में दुनिया स्याह हो गई, खुद आमादे पैकार हुआ और इस तरह अपनी जगह से चला, मालूम हुआ जैसे पहाड़ को जुम्बिश हुई हो। मोमिनीन औलाद का दाह ऐसे ही होता है, अरे बेटों के गम में अर्जक का यह हाल हुआ कि आंखों में अंधेरा हो गया। ख्याल कीजिए जब सैयदुल शोदा का यह आलम हुआ होगा, अरे देखते हुए अकबर का जनाजा, कासिम का जनाजा, अली असगर का जनाजा देखने के बाद हुसैन का क्या आलम हुआ होगा। बहर रवायत अर्जक का राजमुदा खाना पीने से सैराब, आसिम की छोटी उम्र, तीन दिन की भूख प्यास, इमाम बेताब हो गए, सरे अक्दस आसमान की तरफ उठाया। अदादारो खुदावंद मैं ये नहीं कहता कि कासिम तेरी राह में निसार न हो, अहमद से एतमद से इतना उम्मीदवार हूँ कि मेरे इस फर्जन के शामी मगरूर पर पता याद कर दे। इधर हजरत की दुआ फरमा रहे थे, उधर अर्जक ने तलवार खींच कर चाहा कि हमला करे। अरे बाह जनाब कासिम ने फरमाया ओ मलून बावजूद ये कि अपनी सियागिरी का दावा करता है इस कदर गाफिल है, तेरे घोड़े की टांग ढीली हुई है, तुझे खबर भी नहीं है, करीब है तू घोड़े से नीचे गिर जा। ये सुनकर वो शकी नादिम हुआ, झुक कर देखने लगा, उसके साथ ही जनाब कासिम ने ऐसी तलवार मारी कि उसका सर बदन से जुदा हो गया, खाक पे गिर गया। जनाब कासिम उस शकी का सर लिए हुए इमाम की खिदमत में आए, या अम्मा अलतश अलतश लौ काना फी शरबत मिन अल मा लाकैत जमी अल अदा, ए चचा प्यास की शिद्दत मुझे हलाक किए डाल रही है, अगर इस वक्त थोड़ा सा पानी मिल जाता तो आपके दुश्मनों से किसी को मैं न छोड़ता। हुसैन बहुत रोए, फरमाया ए जाने आम थोड़ी देर सब्र करो, हम करीब मेरे नाना रसूल खुदा ऐसा सैराब करेंगे फिर तुम्हें कभी प्यास नहीं लगेगी। गरज वो शहजादा दोबारा मैदान में आया, अरे वो जंग के सारे लश्कर तहबह हो गए। जब अशकिया ने देखा शिकस्त होना चाहती है, सबने मशवरा किया इस शहजादे को घेर लो, चारों तरफ से तलवारों पे तलवार, नैजे पे नैजे बरसने लगे, इस कदर तीर लगे सारा बदन नाजुक छलनी हो गया। अरे ख्याल कीजिए वो कासिम का सेनो साल, जिंदगी की पहली लड़ाई, वो तीन दिन की भूख और प्यास, वो जख्मों से खून का जारी होना, आखिर किस कदर तक मुजमहिल रहते, घोड़े पे संभल न सके। मेरे अजीजो आखिरी जुमला, मसाइब तो बहुत हैं, जीन से जमीन पर आए, इसके साथ अरे शीश इब्ने साद ने एक नैजा मारा कि वो शहजादा तड़पने लगा, आवाज दिए चचा खबर लीजिए जालिमों ने मेरा काम तमाम कर दिया। भतीजे की आवाज सुनते ही मजलूम कर्बला बेताब हो गए,
قتلگاہ کی طرف آئے, ارے دیکھا بھی قاسم زندہ ہے اس جسم مجروح کے اوپر, ارے گھوڑے رک کر کے خیمے عصمت میں رکے, سب بیویاں سرو سینہ پیٹنے لگی, حسین کو آتا دیکھ کے ارے فوجیں بھاگی, قاسم کا لاشا پامال ہو گیا, حسین نے اپنی ابا بچھائی, قاسم کے جسم کے ٹکڑے اٹھائے گٹھری بنا کے لے کے چلے, آواز دیا ایک طرف اپنی والد ام پروا کو دیکھا ہوگا, بیتاب ہو کے حال بتا رہے ہوں گے, اما صبر کرو اللہ تعالی صابروں کے ساتھ ہے, لو قاسم کا جنازہ آیا, ارے پروا تڑپ رہی ہے, ایک طرف حسین کو دیکھا, حسین کھڑے رو رہے ہیں, عرض کی اے چچا جان خدا کا شکر ادا کرتا ہوں میں نے آپ پہ اپنی جان قربان کر دی, یہ کہتے کہتے موت پسینہ آ گیا, ارے شہزادے کی روح پرواز کر گئی, ارے فروا قاسم کے جسم پہ ہاتھ ڈال رہی ہیں, ارے کے سرانا ڈھونڈ رہی ہیں, میرے قاسم کا لاشا پامال ہو گیا, اے قاسم لو آ گئی تمہاری مہدی, تم نے اپنی ماں کو لعنت اللہ علی قوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای من قلبی ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لعمره. پروردگار ہماری اس خلیل سے عبادت کو ماتم حسن